क्या होगा अगर तुम स्पेस में छींक दो? सुनने में तो सिंपल लग रहा है, लेकिन एक छींक भी तुम्हारी अपनी बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। आओ देखो कैसे। अर्थ पर जब हम छींकते हैं ड्रॉपलेट्स नीचे गिर जाते हैं, लेकिन स्पेस में ग्रेविटी ऑलमोस्ट नहीं होती, इससे ये ड्रॉपलेट्स हवा में फ्लोट करते रहते हैं। मतलब सोचो, तुमने छींका आच्छू, और फिर तुम्हारा अपना स्नीज तुम्हारे साथ ही घूम रहा है। और अगर एस्ट्रोनॉट हेलमेट के अंदर छींक दें तो भाई टिश्यू से ज़्यादा ज़रूरी है हेलमेट साफ़ करना। मतलब अर्थ पर छींक आए तो टिश्यू उठाओ, और स्पेस में छींक आए तो खुद ही लिपटो।